مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء أيا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء وفيك تجمع شمل الشباب فصرت بحق لهم ملتقى فيك وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. وقال الله تبارك وتعالى والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. میرے محترم دینی بھائیو، قرآن کریم کی جو دو آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت بڑے اور اچھے مضمون کو بیان کیا. ہم نے پچھلے جمعہ کو بھی سنا تھا کہ شب برات بڑی مبارک رات تھی اور اللہ اس رات میں عام مغفرت کا اعلان کرتا ہے، سب کو اللہ معاف کرنے کے لیے تیار. لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں کہ ان کو اللہ ایسی مبارک رات میں بھی معاف نہیں کرتا، اور جو چیزیں گنوائی تھی کہ کون کون لوگ ہیں کہ اللہ ان کو معاف نہیں کرتا، ان میں سے ایک چیز تھی قطع تعلق کرنے والا، رشتے داری کو توڑنے والا، معاشرے میں خاندان میں توڑ پیدا کرنے والا ایسے آدمی کی اللہ ایسی مبارک رات میں بھی مغفرت نہیں فرماتا. قرآن کریم کی جو آیت آپ کے سامنے تلاوت کی، اس میں اللہ فرماتے ہیں والذین ینقضون عهد الله من بعد ميثاقه، یہ غلط مضمون ہے. وہ لوگ جو زبان کے پکے نہیں ہیں، وعدہ کر کے اپنے وعدے کو توڑ دیتے ہیں. وعدہ معاہدہ دو آدمیوں کے درمیان کسی بات کو لے کر، لین دین کو لے کر کوئی معاہدہ ہوا ہے اور وہ اس معاہدے کو توڑ دیتے ہیں. اور دوسرا مضمون ہے وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَنْ يُوصَلَ، اور اللہ نے جس چیز کو ملانے کا حکم دیا ہے اس کو یہ لوگ توڑ دیتے ہیں. وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، اور زمین میں فساد مچاتے ہیں. أُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، یہ اللہ کے یہاں بہت بڑا نقصان اٹھانے والے. تین چیزیں بیان کی، جو لوگ اپنے وعدے کو توڑ دیتے ہیں، رشتے داری یا خاندان میں قطع تعلق کے کام کرتے ہیں، اور تیسرے جو زمین میں فساد مچاتے ہیں، ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ نے فرمایا اولئک هم الخاسرون، یہ لوگ نقصان اٹھانے والے. دوسری آیت جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، اس میں اللہ فرماتے والذین یصلون ما امر الله به ان یوصل، وہ لوگ جس کو اللہ نے ملانے کا حکم دیا ہے اس کو ملانے کا کام کرتے، رشتے ناتے کو، خاندان کے لوگوں کو ملانے کا کام کرتے. وَيَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ، اور اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتے ہیں کہ یہ دنیا تو ایک دن ختم ہو جائے گی، صحیح حساب کتاب کے لیے تو اس رب ذوالجلال کے سامنے کھڑے ہونا ہے.
तो उस रब से डरते हैं, वयखाफून सूअल हिसाब, और कल कयामत के दिन हिसाब देना है, अगर बुरा हिसाब निकला तो अल्लाह सीधा जहन्नम के अंदर भेजेंगे, तो अपने बुरे हिसाब से भी डरते। दो आयतें मेरे भाइयों ने आपके सामने तिलावत, याद रखिए ये इंसानियत जो पूरी कायनात के अंदर फैली हुई है, इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अगर कोई है तो वो इंसान, क्योंकि इसके अलावा ये आफ्ताब महताब चांद सितारे जमीन आसमान ये दरिया ये पेड़ पौधे ये तमाम चीजें अल्लाह ने इंसान के लिए पैदा की। अगर इंसान ही नहीं है तो फिर इन चीजों की जरूरत ही क्या है, हवाई जहाज की जरूरत ही क्या है जब इंसान ही नहीं है, आसमान से बारिश के बरसने की जरूरत ही क्या है जब इंसान ही नहीं, जब इस कायनात में इंसान ही नहीं है तो उसके चलने फिरने के लिए जमीन की जरूरत ही क्या। पता चला दुनिया की तमाम चीजें इंसान के लिए पैदा की गई है, कायनात में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अगर अल्लाह ने किसी को दिया है तो वो इंसान को दिया है, और इंसान में जितनी ईमान की जरूरत है, तौहीद की जरूरत है और इस्लाम के पांच अरकान की जरूरत है, इतनी अल्लाह ने इंसानियत को भी अहमियत दी। जिस इंसानियत का नारा आज दुनिया लगाती है बींग ह्यूमन के नाम से, उसका नारा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1450 साल पहले लगाया था, और सिर्फ लगाया नहीं था बल्कि प्रैक्टिकली मुआशरे में करके बताया। खाली टी शर्ट पर बींग ह्यूमन लिख देने से या बींग ह्यूमन अपनी बाइक या गाड़ी में लिखा देने से इंसानियत जिंदा नहीं हो जाती। बीइंग ह्यूमन जिसको कहा जाता है वो मुआशरे में जिंदा करना पड़ता है, जो मोहम्मद रसूलुल्लाह और आपके सहाबा ने प्रैक्टिकली अमली मैदान में मदीनतुल मुनव्वरा की जिंदगी में और बाद में जब मक्का फतह हुआ तो अल्लाह के रसूल ने प्रैक्टिकली करके बताया, किसको कहते हैं इंसानियत। आइए मोहम्मद रसूलुल्लाह के सबक के अंदर हम आपको बताते हैं। चुनांचे इंसानियत को बाकी रखने के लिए उसकी इब्तिदा इंसानियत से होती है, और इंसानियत की इब्तिदा आपके अपने घर से होती है। आपके घर में आपके बीवी बच्चे हैं, ऊपर में आपके माँ बाप हैं, नीचे में आपकी औलाद, यह आपका घर है जो आपकी चार दीवारी के अंदर रहता है। आपके ऊपर अपने उन घर वालों की जिम्मेदारियां हैं, बीवी की एक अलग जिम्मेदारी है। रसूल पाक ससुर ने फरमाया वली ज़ौजी का अलैक हक, तेरी बीवी का तेरे ऊपर हक है। आपको अल्लाह ने औलाद से नवाजा है, औलाद की सही तरबियत उनकी जरूरत का ख्याल रखना यह आपकी जिम्मेदारी है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रइयतिही, तुम में से हर आदमी अपने घर वालों पर निगरान और जिम्मेदार है, कल कयामत के दिन तुमसे तुम्हारी जिम्मेदारी के बारे में पूछा जाए। तो ये बात हुई आपके घर में, ऊपर माँ बाप है तो वालिदैन की भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है आपके ऊपर। जगह जगह पर कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने वालिदैन की हैसियत को समझाया, बाप कौन है माँ कौन है, दोनों के दर्जा ब दर्जा उसकी हैसियत आपको समझाई, और समझाने के लिए मेरे भाइयों इतना ही काफी है। कुरान करीम के 15वें पारे में अल्लाह ने फरमा दिया वला तकुल लहुमा उफ वला तनहरहुमा वकुल लहुमा कौलन करीमा वाग्फिर लहुमा जनाहज़ ज़ुल्ल मिनर रहमति वकुल रब्बि इरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। कितना प्यारा मज़मून सिखाया मेरे भाई, कहा कि टेढ़े मुंह से बात करना तो अलग बात है, माँ बाप के साथ बदतमीजी बद अखलाकी करना तो अलग बात है, उफ कहने की भी इजाजत नहीं, अपनी आवाज को उतनी ऊंची करने की भी इजाजत नहीं है आपको। वला तकुल लहुमा उफ वला तनहरहुमा, झिड़कने की भी इजाजत नहीं, बल्कि वकुल लहुमा कौलन करीमा, जब भी बात करो तो अपनी जुबान में ऐसी नरमी हो कि तुम एक माँ बाप से बात कर रहे। वक्फिर लहुमा जनाह ज़ुल्ल
हर वक्त तुम उनके सामने अपने आप को झुका हुआ पेश करो और दुआ किया करो। वकुल रब्बि रहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, ए अल्लाह मेरे माँ बाप पर ऐसे रहमो करम का मामला करना जैसा कि उन्होंने मुझे बचपन में पाला। बचपन में कैसे पाला है, वो कितनी तकलीफों से गुजर कर पाला होगा कि उसी को एग्जाम्पल के तौर पर कुरान में बयान किया गया। वो कभी अकेले बैठे हो ना तो सोचना कि मैं जो इतना बड़ा हो गया हूँ, 30 साल का बड़ा मजबूत जवान जो नजर आता हूँ, इतना बड़ा नौजवान बनने के लिए मेरे माँ बाप ने कौन कौन से अय्याम से गुजरे हैं तब जाके मुझे इतना मजबूत इंसान बनाया है। कभी माँ बाप की उन कुर्बानियों को याद करना। तो इंसानियत, रिश्तेदारी की इब्तिदा सबसे पहले आपके अपने घर की चार दीवारी से होगी, जिसमें आपके माँ बाप है, दूसरी तरफ आपके औलाद है और आपकी बीवी। और फिर जब उस चार दीवारी से आप बाहर निकलते हैं तब रिश्तेदारी का दूसरा स्टेप आता है, जिसमें आपके ददियाले रिश्तेदार भी हैं, आपके वालिद की तरफ से चचा हैं, फूफी हैं, ताया जान हैं, बड़े अब्बा हैं वगैरह वगैरह, और कुछ रिश्तेदारी आपके अम्मा की तरफ से भी हैं, जिसमें खालाएं हैं, मामू हैं, नाना नानी वगैरह के रिश्तेदार होते हैं। इन तमाम रिश्तेदारी का ख्याल रखने की कुरान में और हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद की है। और जो इन रिश्तेदारी का ख्याल रखता है उसके ऊपर बड़े बड़े फजाइल भी बयान किए गए। चुनांचे रिवायतों में आता है कि अल्लाह ने जब कायनात को बनाया, आसमान जमीन सब चीजें जब अल्लाह ने बना दी तो सिला रहमी को भी बनाया। अल्लाह की पैदा की हुई तमाम चीजें अल्लाह के सामने हैं, अचानक सिला रहमी अल्लाह के सामने खड़ी हो गई और खड़ी होकर कहने लगे, या अल्लाह आपने मुझे पैदा ही क्यों की, ये दुनिया वाले मेरा मजाक बनाएंगे, मुझे खानदान में लोगों को जुड़ने के लिए बनाया है, लोग मुझे तोड़ेंगे, आपने मुझे पैदा ही क्यों किया। तो अल्लाह ने फरमाया, ए सिला रहमी, क्या तू राजी नहीं है इस बात पर कि जो मुझे, जो तुझे जोड़ेगा वो अल्लाह को जोड़ेगा, जो तुझे तोड़ेगा वो अल्लाह को तोड़ेगा, तेरा डायरेक्टली ताल्लुक मेरे साथ, जो खानदान मुआशरे में तुझे तोड़ने का काम करेगा वो डायरेक्टली अल्लाह को तोड़ने का काम करेगा, और जो मुआशरे में तुझे जोड़ने का काम करेगा वो डायरेक्टली अल्लाह को जोड़ने का काम करेगा। क्या तू इस बात पर राजी है? तो सिला रहमी खुश होगी। फिर बुखारी शरीफ की एक लंबी रिवायत में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, याद रखो हदीस कुदसी है जिसमें अल्लाह खुद फरमाते हैं, अनर रहमान अनर रहीम, मैं रहमान हूं मैं रहीम हूं। मैंने सिला रहमी, ये रहम का लफ्ज मैंने अपने नाम में से निकाला है, रहमान और रहीम के नाम में से सिला रहमी का लफ्ज अल्लाह फरमाते मैंने निकाला है, लिहाजा इसका ख्याल रखना है तुम्हारी जिम्मेदारी। पता चला खानदान में जोड़, भाइयों में मोहब्बत, एक दूसरों के लिए कहीं ना कहीं अपनी कुर्बानी पेश करना, ये सिर्फ दुनिया के लिए नहीं है बल्कि ये ऐन शरीयत है, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात का एक हिस्सा है। हुजूर के ऊपर हालात कोई कम नहीं है, मेरे और आपके आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 13 साल तक कदम मुकर्रमा के अंदर हालात वाली जिंदगी गुजारी है मेरे भाई। दोनों बच्चियों के तलाक होकर घर में आई, कौन बाप है जो इस बात को बर्दाश्त करेगा जिसकी एक साथ दो बेटियां मुतल्लका होकर उसके घर के अंदर आकर बैठे। आदमी सोचता है तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं, लेकिन हुजूर ने इस मामले को भी फेस किया, इन हालात को भी फेस किया और उसको सर पे नहीं चढ़ा दिया। जब मौका आया तो वही लोग जिन्होंने सर पर कचरा डाला, जिन्होंने रास्ते में कांटे बिछाए, पत्थर बरसाए, लेकिन वो माफी के लिए आए, अल्लाह के रसूल ने माफ कर दिया। बड़ा वाकया मैं आपको सुनाता हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चार बेटियां, उसमें से एक बेटी का नाम था हजरते ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, वो जिनके निकाह में थी उनका नाम था हजरत अबुल आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, बाद में मुसलमान हुए, पहले वो मुसलमान नहीं हुए।
13 साल तक अल्लाह के रसूल मक्का में रहे, हजरत ज़ैनब उनके निकाह में है, वो मुसलमान नहीं हुए। अल्लाह के रसूल मदीना हिजरत करके तशरीफ ले गए, वो मुसलमान नहीं हुए, बल्कि इस्लाम की पहली जंग जंगे बदर जो लड़ी गई उसमें वो दुश्मनों की तरफ से अल्लाह के रसूल के सामने लड़ने के लिए आए। अल्लाह के रसूल के दामाद है। हुजूर ने पहले ही फरमा दिया था कि आप मेरी ज़ैनब को छोड़ दो, मेरी ज़ैनब को मेरे घर पर भेज दो। और हुजूर तारीफ भी फरमाते थे कि अबुल आस बड़ा बहादुर सिपाही, उन्होंने हजरत ज़ैनब को छोड़ दिया था। हजरत ज़ैनब अल्लाह के रसूल के पास मदीनतुल मुनव्वरा में तशरीफ ले आए। बाद में एक मौका आया, हालांकि कई मौकों पर 13 साल तक मक्कतुल मुकर्रमा में जिन लोगों ने अल्लाह के रसूल को सताया था उनमें अबुल आस भी थे। जंगे बदर में दुश्मनों की तरफ से अल्लाह के रसूल के मुकाबले में अबुल आस भी आए थे। जब कैद कर दिए गए तो उस जमाने में जेलें तो थी नहीं, मस्जिद नबवी में सुतून के साथ कैदी को बांध दिया जाता था। और अल्लाह के रसूल फजर की नमाज के बाद फैसला फरमाते थे कि इस कैदी के साथ क्या सुलूक करना है, या तो उसको गुलाम बना दिया जाता या कुछ रुपया पैसा लेकर फिदिया लेकर उसको छोड़ दिया जाता। अबुल आस मस्जिद नबवी के एक सुतून के साथ बंधे पड़े हैं। अल्लाह के रसूल ने फजर की नमाज पढ़ाई, फजर की नमाज के बाद हुजूर जैसे ही सहाबा की तरफ मुड़े, अभी अल्लाह के रसूल ने फैसला नहीं किया था कि हजरत ज़ैनब दरवाजे से कह रही, या रसूल अल्लाह मैंने इस कैदी को अपनी पनाह में ले लिया। और मैं आपको यहां पर किस्से को रोक कर एक और इस्लाम की उम्दा चीज बताना चाहता हूं। इस्लाम में जब पहले जंगे हुआ करती थी तो जब एक सिपे सालार की जो हैसियत होती थी कि वो किसी को भी काफिर को पनाह दे सकता था, इस्लाम की ये खूबी है कि एक अदना सा मुसलमान, एक कॉमन मैन भी अगर किसी बड़े से बड़े दुश्मन को भी अपने आप में पनाह दे दे तो सिपे सालार को उसकी बात माननी पड़ती। ये इस्लाम की खूबी है। उठा लीजिए दुनिया की बड़ी बड़ी तारीख, रूम एम्पायर और बड़े बड़े एम्पायर दुनिया के अंदर गुजरे हैं, किसी की तारीख में इंसानियत को बाकी रखने की इतनी प्यारी चीज आपको कहीं नहीं मिले जो इस्लाम में। एक अदना आदमी भी बड़े से बड़े दुश्मन को भी अगर अपने घर में पनाह दे दे, अरे घर में पनाह की दूर की बात है, इतना भी बोल दे कि इस आदमी को मैंने पनाह दे दी है, तो कोई भी आदमी उसको नुकसान नहीं पहुंचा सकता। हजरत ज़ैनब ने भी ये किया, पहले कबल इसके कि मेरे अब्बा अबुल आस को कोई सजा सुनाए, पहले से ही दरवाजे की आड़ से कहने लगी, या रसूल अल्लाह इस कैदी को मैंने पनाह दे दी है। अल्लाह के रसूल मुस्कुराए और मुस्कुरा कर फरमाया कि ज़ैनब जिसको तुमने पनाह दी है उसको तुम्हारे अब्बा ने भी पनाह दी है। अबुल आस उसके बाद छूट कर मक्का गए और मक्का वालों को जाकर कहा कि मैं तो मदीना में ही मुसलमान हो गया था, लेकिन अगर मैं अपना इस्लाम वहां जाहिर करता तो तुम लोग ये बातें करते कि दबाव की वजह से इस्लाम कबूल किया है। अब मैं यहां तुम लोगों के बीच में खड़े होकर ऐलान करता हूं, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। और सुनो, अब मैं मदीना जा रहा हूं, है अगर किसी में हिम्मत तो मेरा रास्ता रोक के बताए। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी मर्तबा मिंबर पर खड़े होकर अबुल आस की तारीफ की है और कहा कि बेहतरीन दामाद है, अच्छे आदमी है, इस्लाम के अजीम सिपाही। रिश्तेदारी कोई छोटी मोटी चीज नहीं है मेरे भाई, बड़े किस्मत वाले लोग होते हैं जिनको रिश्तेदारी नसीब होती है। अल्लाह के एक नबी गुजरे हैं, हजरत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम। उनके जमाने में जब दुश्मन उनके पीछे पड़ गया तो इन्होंने एक दरख्त को कहा था कि दरख्त अल्लाह के हुक्म से फट जा, और वो उसके अंदर चले गए। दरख्त जब मिल गया और दुश्मनों को जब पता चल गया कि ज़करिया अलैहिस्सलाम इस दरख्त के बीच में है, तो उन्होंने आरी से दरख्त को चीरना शुरू कर दिया। और जब आरी उनके सर पर पहुंचने वाली थी तो उस वक्त उनके मुंह से जो जुमला निकला था वो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम के मुंह से जुमला निकला था, काश कि मेरा कोई बड़ा खानदान होता तो ये लोग मुझ पर अटैक नहीं करते, मेरा खानदान आके मुझे मेरे बैकग्राउंड को मजबूत करता, काश कि मेरा कोई बड़ा खानदान होता।
अल्लाह को अपने नबी की ये बात इतनी पसंद आई कि उसके बाद किसी भी नबी को छोटे खानदान में नहीं उतारा। जब जब भी कोई नबी आया है तो उसका एक बहुत बड़ा खानदान हुआ करता है। पता चला खानदान बड़ा होना ये बहुत बड़ी बात है मेरे भाई। उस खानदान को बाकी रखना ही हमारी जिम्मेदारी। आज देखिए हमारे मुआशरे के अंदर छोटी छोटी बातों पर भाई भाई से बरसों से बात नहीं कर रहा, मुंह चढ़ा कर फिर रहा है, मिलने के लिए तैयार नहीं है, हुकूक अदा करने को तैयार नहीं है। और जब पता लगाएंगे आप कि भाई ये लोग कितने दिनों से बात नहीं करते तो पता चलेगा सालों से बात नहीं कर रहे। व्हाट इज योर रीजन भाई, वजह क्या है इनकी, वजह मालूम करो। ऐसी छोटी छोटी वजूहात होगी कोई औरतों की वजह से, बच्चों की वजह से, और पता चला कि सालों से बात नहीं करते। अरे अल्लाह के बंदो, कभी अल्लाह के लिए भी झुक जाया करो, क्योंकि कल कयामत के दिन मुझे और आपको अल्लाह की माफी की जरूरत होगी। तब अल्लाह भी देखेंगे हमारे हमारे दफ्तरों को कि दुनिया में इसका सुरूप क्या था, क्या ये दुनिया में लोगों के साथ माफी का अफ़्वो दरगुज़र का मामला करता था। अगर ये करता था तो जब ये बंदा होकर लोगों को माफ करता था तो मैं तो अल्लाह हूँ, मैं तो हकमुल हाकिमीन हूँ, मैं भी उसको माफ करने को तैयार। लेकिन ये बंदा इंसान होकर दुनिया में झुकने को तैयार नहीं था, किसी को माफ करने को तैयार नहीं था, तो मैं इसको माफ क्यों करूं। महशर के मैदान में हम सबको जरूरत पड़ेगी मेरे भाइयों। लिहाजा दुनिया के हालात में, दुनिया की जिंदगी में दरगुजर अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाओ, माफी अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाओ। छोटी छोटी बात पे मुंह फुला कर बैठ जाना, बरसों तक लोगों से बात न करना, रिश्तेदारी को तोड़ना, ये बहुत बुरी चीज है मेरे भाई। एक सहाबी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आकर कहने लगे, या रसूल अल्लाह आप फरमाते हैं सिला रहमी करो, सिला रहमी करो, सिला रहमी करो। मैं अपने रिश्तेदारों के साथ सिला रहमी करता हूँ, लेकिन मेरे रिश्तेदार हैं कि मेरे साथ हमेशा कता ताल्लुक करते हैं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया यही तो अच्छी बात है कि वो तुम्हारे साथ कता ताल्लुक करते हैं, तुम उनके साथ सिला रहमी करो। और याद रखो, अल्लाह के रसूल फरमा रहे सहाबी को, याद रखो जब तक तुम्हारे रिश्तेदार तुम्हारे साथ कता ताल्लुक करते हैं और तुम उनके साथ सिला रहमी करते हो, तब तक अल्लाह की मदद तुम्हारे साथ, तुम अल्लाह की पनाह में हो, तुम्हारे तमाम कामों की गारंटी अल्लाह ने ले रखी है, तुम्हारी जरूरतों को पूरा करने की गारंटी अल्लाह ने ले रखी है। लिहाजा उसके कता ताल्लुक करने की वजह से तुम कता ताल्लुक ना करो, बल्कि तुम उनके साथ सिला रहमी का मामला करो। फिर उसी सहाबी को अल्लाह के रसूल ने फरमाया सुनो, कुछ चीजें ऐसी हैं कि जिनकी सजा आखिरत में तो मिलेगी ही मिलेगी, अल्लाह दुनिया में भी उसकी सजा देता है। और उनमें से दो चीजें अल्लाह के रसूल ने गिनवाई, एक जो दुनिया में मुल्क में फसाद मचाने का काम करता हो अल्लाह उसको सजा दुनिया के अंदर देता है, और एक वो आदमी जो रिश्तेदारी खानदान को तोड़ने का काम करता है अल्लाह उसको दुनिया ही में सजा देता है। लिहाजा मेरे भाइयों सिला रहमी ये अल्लाह की पैदा करदा बड़ी महबूब अल्लाह की चीज है, लिहाजा इसको जोड़ना चाहिए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया सिल मन कताल, तू उस आदमी के साथ भी सिला रहमी कर जो तेरे साथ कता ताल्लुक का मामला करता, और उसकी इब्तिदा मैंने बताया अपने खानदान से करनी। अल्लाह के लिए कभी कभी झुक जाना है, दरगुजर कर देना है, देखो दुनिया में अल्लाह उसका बदला आपको क्या अता फरमाता है। इंसान कभी कभी खुद महसूस करता है, आप बैठोगे लोगों के पास तो ऐसे वाकयात आपको सुनने को मिलेंगे, वो कहेंगे कि मौलाना ऐसे ऐसे हालात भी आए लेकिन अल्लाह ने उन हालात से निकाल दिया, पता ही नहीं चला। मैंने कहा भाई आप लोगों के साथ अच्छे मामले करते हो, अल्लाह आपकी हिफाजत के अंदर, इसलिए अल्लाह ने आपको हालात से निकाल दिया। तो सिला रहमी बहुत बड़ी चीज है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बेटियां यके बाद दिगरे एक के बाद एक हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु के निकाह में थी। पहले उम्मे कुलसुम थी, फिर हजरत रुकैया रजी अल्लाह तआला अन्हा थी। जब जंगे बदर हुई तो इस्लाम की पहली जंग थी, और उस जंग में जो लोग शरीक हुए थे उनको अल्लाह तबारक व तआला ने एडवांस में माफ कर रखा, और बदरी सहाबी की बड़ी फजीलतें हैं, इसीलिए दुआएं जो मांगी जाती हैं उनमें अल्लाह के रसूल के वसीले के साथ साथ असहाबे बदरी जिनका वसीला भी मांगा जाता है।
बड़े नेक लोग थे। हजरत उस्मान गनी भी जंगे बदर में जाना चाहते थे, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि हजरत रुकैया बीमार हैं, तुम उनकी खिदमत के लिए घर पर रुक जाओ। उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह, इस्लाम की पहली जंग है, बड़ी फजीलत अल्लाह और उसके रसूल ने बयान की है, उस्मान उससे महरूम रहेगा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तुम घर पर रहकर रुकैया की खिदमत करो, तुम्हें सवाब उतना ही मिलेगा जितना एक जंगे बदर में शरीक होने वाले सहाबी को मिलता है। बाद में हजरत रुकैया का भी जब इंतकाल हो गया तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उस्मान को बुलाया और कहा कि उस्मान मेरे पास अब कोई बेटी नहीं है, अगर मेरे पास 10 बेटियां भी होती तो यके बाद जिगर में तुम्हारे निकाह में देता, इसलिए कि तुमसे अच्छा दामाद कोई नहीं, तुम बड़े अच्छे दामाद। रिश्ते इसका ताल्लुक रिश्तेदारी के साथ है मेरे भाई, लिहाजा सिला रहमी रिश्तेदारी को जोड़ना, खानदान के अंदर जोड़ का काम करना, ये गोया के अल्लाह के साथ अपने आप को मिलाने वाला काम है। और जो खानदान को तोड़ने का काम करता है, रिश्तेदारी को तोड़ने का काम करता है, मेरे भाइयों दुनिया में भी उसकी सजा मिलती है, आखिरत में तो मिलेगी मिलेगी, दुनिया में इससे बड़ी महरूमी क्या होगी कि ऐसे लोगों की मगफिरत अल्लाह तबारक व तआला शब बरात में भी नहीं करती। शबे बरात में भी अल्लाह फरिश्तों को कहते हैं कि यह आदमी जब तक अपने रिश्तेदारों के साथ मामला साफ नहीं करता, हमारी तरफ से इसके लिए मगफिरत का ऐलान नहीं, इससे बड़ी महरूमी क्या होगी। लिहाजा अपने रिश्तेदारी के जोड़ने का काम करो। बड़े किस्मत वाले लोग होते हैं जिनको बड़े खानदान नसीब होते हैं, भाइयों में इत्तेहाद पैदा करो, बहनों में इत्तेहाद पैदा करो, जिसके जो जो हुकूक हैं वो अदा करो, ज़रूरत के मौके पर काम आओ, जब एक दूसरे के साथ मिलो तो खंदा पेशानी से मिलो। और अफशुस सलाम बैनकुम, अल्लाह के रसूल ने फरमाया अफशुस सलाम बैनकुम, सलाम को फैलाओ, सलाम भी करो, खंदा पेशानी के साथ मिलो, उनकी ज़रूरतों में काम आओ। इसीलिए जहाँ ज़कात के हुक्म बयान किए जाते हैं, ज़कात की अदायगी के मसाइल बयान किए जाते हैं, वहाँ पर यह बताया जाता है कि अगर वो ज़कात आप अपने रिश्तेदारों में देते हैं तो आपको दो सवाब मिलता है, एक तो ज़कात अदा करने का सवाब, दूसरा रिश्तेदारी का ख्याल रखने का सवाब। इसी तरीके से ज़कात के बारे में कहा जाता है, बड़ी छानबीन करके आप अपनी ज़कात को दो, कहीं ऐसा न हो कि आपने अपनी गाड़ी कमाई का 40वां हिस्सा निकाला और आप ज़कात उस आदमी को देकर आए जो ज़कात का मुस्तहिक ही नहीं था। रिश्तेदारी में इसलिए कहा गया कि आदमी अपने रिश्तेदारी के हालात से वाकिफ होता है, अपने कुर्ब जुवा में रहने वाले, पड़ोसियों में रहने वाले, भाई बहन रिश्तेदारों में वो जानता है कि कौन मुस्तहिक है और कौन मुस्तहिक नहीं है। लिहाजा मेरे भाइयों शाबान और मुअज्जम के महीने में मैंने गुज़िश्ता जुमा को भी बताया था कि अपने कारोबार का हिसाब करो और तमाम ज़कात की पूरी तैयारी करके रखो ताकि रमजान के अंदर अदा करो, और अदायगी की इब्तिदा सबसे पहले अपने रिश्तेदारों से करो, अपने रिश्तेदारों से। चाहे वो रिश्तेदार आपसे बात नहीं करता, वो आपसे कतरा ताल्लुक करता है, अगर आप याद करने बैठोगे तो ऐसी ऐसी बातें याद आएगी कि आप कभी झूठ नहीं पाओगे। लिहाजा लेट को माफ करने की आदत रखो और अपने ज़कातों की इब्तिदा, सदका और खैरात की इब्तिदा अपने रिश्तेदारों से किया करो, दोनों सवाब अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाते हैं। अल्लाह हम सबको रिश्तेदारी का ख्याल रखने वाला, खानदान को जोड़ने वाला बनाए और खानदान में तोड़ या तोड़ वाली चीज़ों में खड़े होने से अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए। वसल्लल्लाहु अला नबीयिल करीम व अला आलिही व असहाबी अजमईन बिरहमतिक या अरहम अर्राहिम। ज़रूरी ऐलान किए था कि हमारे दारे अरकम में हर बूथ को असर के बाद कुरान करीम की तफसीर होती, और ये सिलसिला अल्हम्दुलिल्लाह 2011 में शुरू हुआ था, आज इस बात के 12 साल हो गए और 12 साल में अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कुरान मुकम्मल हो गया। तो इसका आखिरी सबक ये जो बूथ आएगा तो बूथ को आखिरी सबक होगा, कुरान की आखिरी तफसीर होगी। तो ये तफसीर तो असर के बाद होती थी, लेकिन ये जो बूथ को तफसीर होगी वो जोहर के बाद रखी गई है। 10 या 11 मिनट आपसे कुरान करीम का आखिरी सबक होगा और उसके बाद 5 मिनट इंशाल्लाह बात होगी और उसके बाद ठंडे का इंतज़ाम किया गया है। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में आइंदा बूथ को जोहर में पहुँचे, अल्लाह हमारी दुआओं को और मेहनतों को कबूल फरमाए। वसल्लल्लाहु अला नबी करीम।